हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप सभी के साथ छोटी छोटी सी दो स्टोरीज़ जो है वो शेयर करने जा रही हूँ, जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी। तो मुझे लगा कि मुझे आप लोगों के साथ भी शेयर करनी चाहिए। भगवान की भक्ति और भगवान गुरु जो हमें बात बोलते हैं वो चीज़ तो हमें अपनी लाइफ में लेके ही आनी है, लेकिन उसके साथ में हमें एक अच्छा इंसान भी बनना है। और ये स्टोरीज़ हमें ये सिखाएंगी कि सिर्फ इंसानों को इंसान नहीं समझना है, भगवान की बनाई हुई किसी भी क्रिएचर को, किसी भी चीज़ को हमें भगवान का ही रूप समझ के जो है वो ट्रीट करना है, सो दैट कि हम एक अच्छे इंसान बन सके। और जब तक हम एक अच्छे इंसान ही नहीं बनेंगे तो हम तब तक हमें भगवान के रास्ते में जाने में भी प्रॉब्लम आएगी और हम जा भी नहीं पाएंगे। तो हमें अपनी इंसानियत नहीं छोड़नी है और एक अच्छा इंसान बन के भगवान की भक्ति, गुरुओं की सेवा करनी है। एक बार एक इंसान जो है वो अपने गुरु की हर बात मानता था। तो उसके गुरु ने उसको बोला कि तुम मेरी हर चीज़ मानते हो, भक्ति भी करते हो, तो तुम ऐसे करो कि गर्मियों के दिन होते हैं तो अपनी छत पे तुम पानी रख दिया करो पक्षियों के लिए और उनको दाना डाला करो, उनको डेली दाना डाला करो। तो उसने अपने गुरु की बात मान ली और वो डेली जो है वो दिल से, क्योंकि उसके गुरु ने बात बोली थी, तो वो दिल से जो है उसने उस चीज़ को अपनी लाइफ में लेके आ गया और विदाउट एनी इंटेंशन, निष्काम होके दिल से जो है वो पक्षियों को दाना डालने लग गया। तो जब एक दिन वो दाना डाल रहा था तो भगवान के घर से जो है, भगवान के मानसरोवर के हंस जो हैं वो निकल रहे थे। तो उन्होंने देखा कि बहुत सारे पक्षी जो है वो धरती पे जो है वो इकट्ठे हो रखे हैं, तो और वो देखना चाह रहे थे कि वहाँ पे क्या हो रहा है। तो जब वो ज़मीन पे आए तो उन्होंने देखा कि एक इंसान जो है बड़े प्यार से जो है वो हंसों को जो है वो दाना, पक्षियों को दाना खिला रहा था अपने हाथों से। तो ये देख के वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुए और उन्होंने उस इंसान को बोला कि हम भगवान के मानसरोवर के हंस हैं और हम तुमसे बहुत ज़्यादा खुश हैं और तुम हमसे कुछ मांगो। तो वो कहता है कि आप भगवान के दर्शन करते हो क्या उनके धाम में? तो वो कहते हैं हाँ जी, हम बिल्कुल भगवान के दर्शन करते हैं। तो वो कहता है अगर आप भगवान को मिलोगे तो उनको बोलोगे कि वो मुझे कभी दर्शन देंगे और मैं कभी क्या उनको मिल पाऊंगा? तो वो कहते हैं कि हम तुम्हारा ये जो मैसेज है ज़रूर भगवान तक पहुंचाएंगे। तो वो वापस जाते हैं और वो भगवान को जब मिलते हैं तो भगवान को वो सारी स्टोरी बताते हैं और बोलते हैं कि उस इंसान ने ये बोला था कि आप जाके भगवान को बोलना कि भगवान मुझे अपनी अनुभूति करवाएं। तो भगवान ने कहा कि ज़रूर मैं तुम्हारी ये बात जो है वो ज़रूर मानूंगा। तो भगवान ने उस इंसान को जो है वो अपनी अनुभूति करवाई, उनको सपने में आके दर्शन दिए और इस तरह से वो बहुत खुश हुआ और इस तरह से उसको लगा कि जो उसके गुरु ने उसको बात बोली थी। और उसने कभी ये सोचा भी नहीं था, क्योंकि जब उसने दाना डालना स्टार्ट किया था तो उसको ये नहीं पता था कि वो उसको भगवान की कभी अनुभूति भी होगी और वो इतनी भगवान के वो हंसों के दर्शन करेगा और भगवान की आवाज़ सुनने को मिलेगी। तो जब उसने इस तरह से किया तो वो बहुत ज़्यादा खुश हुआ। और द सेकेंड स्टोरी इज़ कि एक बार नामदेव जी ने एकादशी का फास्ट रखा था और अगले दिन जब उन्होंने फास्ट खोलना था तो वो भगवान को पहले भोग लगाते थे, अपने हाथों से बना हुआ खाना भगवान को भोग लगाने के बाद फिर वो खुद खाते थे। तो एक बार उन्होंने रोटियां बना के रखी और वो पानी लेने के लिए गए तो उतनी देर में जो है कोई एक कुत्ता आके सारी की सारी रोटियां जो है वो अपने मुंह में डाल के वहां से डाल लेता है। तो उतनी देर में नामदेव जी आते हैं। तो नामदेव जी जब कुत्ते के मुंह में सारी रोटियां देखते हैं तो शायद अगर हम में से कोई इंसान, आम इंसान होता तो वो शायद बहुत गुस्सा हो जाता और वो शायद उस टाइम पे उसको कुछ मारने लग जाता या गालियां बोलने लग जाता कि मेरी सारी मेहनत पे पानी फेर दिया। लेकिन नामदेव जी के जिन्हें जब कुत्ते को इतनी रोटियां डाले देखा तो उनके एकदम से मुंह से निकला कि भगवान आज आप कुत्ते के रूप में आ गए हो मेरा भोग अर्पण करने के लिए। और तो उतनी देर में वो कुत्ता जो है वो वहां से भागने लग जाता है। तो वो नामदेव जी कहते हैं कि भगवान अभी तो मैंने रोटियां चोपड़ी भी नहीं है, उसके ऊपर तो घी भी नहीं लगाया है, तो आप रुक जाओ और बिना सूखी रोटी आप मत खाओ, अब मैं घी लगा के देता हूँ उसके बाद आप खाओ। तो वो कुत्ते के पीछे पीछे भागने लग जाते हैं और जितने भी वहां पे गांव के लोग होते हैं तो वो कहते हैं कि नामदेव तो शायद पागल हो गया जो एक डॉग के पीछे पीछे भागी जा रहा है। और वो ये बोलते हुए भाग रहे थे कि प्रभु रुक जाओ, थोड़ा मैं घी लगाता हूँ उसके बाद आप रोटी खाना। तो जब ये चीज वो भागते हैं तो भगवान जो है वो साक्षात उनको
उस डॉग में से जो है प्रकट होकर उनको दर्शन देते हैं और बोलते हैं कि नामदेव, मैं तो मुझे पता लग गया कि तू तो अब इतना आगे निकल गया है भक्ति में कि तुझे तो हर इंसान में अब जो है वो भगवान दिखने लग गया है। और भगवान के नामदेव को तो पता नहीं साक्षात कितनी बार दर्शन हुए, 72 टाइम्स उनको साक्षात भगवान के दर्शन हुए। और तो पता नहीं उनको कितनी बार जो भगवान के दर्शन हुए होंगे, लेकिन जो लिखा गया है बुक्स में कि 72 टाइम्स जो है वो नामदेव को भगवान के दर्शन हुए थे। सो इन दोनों स्टोरीज से हमें ये सीखने को मिलता है कि सिर्फ भगवान की भक्ति से ही भगवान की प्राप्ति नहीं होती है। अगर हम कोई भी चीज़ निष्काम होके, अगर हम दिल से उसके पीछे कोई प्रॉफिट एंड लॉस ना देख के, अगर हम भगवान की बनाई हुई हर क्रिएचर को अगर हम सम्मान देते हैं, अगर हम उनको प्यार देते हैं और हर एक चीज़ में अगर हम भगवान के दर्शन पाते हैं, तो जो है हमें भगवान की ऑटोमेटिकली जो है वो प्राप्ति में जो हेल्प मिलेगी और उससे हम एक अच्छे इंसान बन पाएंगे। और आने वाली स्टोरीज़ में मैं आपके साथ ऐसी और स्टोरीज़ जो हैं वो ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आपने तब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू फॉर वॉचिंग।